नमस्कार, टाइम्स ऑफ स्वराज में आप सबों का स्वागत है और मैं हूं संतोष सिंह। सबसे पहले टाइम्स ऑफ स्वराज के सभी दर्शकों को विजयादशमी की ढेर सारी बधाई, प्यार, आशीर्वाद। आप बेहतर करें। जो कुछ भी ईश्वर ने आपको दिया है उसका कुछ हिस्सा अपने समाज, अपने परिवार और अपने देश के लिए भी कभी कभी मौका मिले तो दे दिया कीजिए। यही उम्मीद है आपसे और यही उम्मीद देश भी कर रही है आपसे। चलिए, देखिए, बहुत सारी चीज़ें एक पत्रकार के जीवन में चलता रहता है। बहुत सारी उलझनों से हम लोग दो चार होते रहते हैं। फिर आप ही लोगों के बीच से ऊर्जा भी मिलता है, आप ही लोगों के बीच से आलोचनाएं भी मिलती हैं, आप ही लोगों के बीच से तिरस्कार भी मिलता है, आप ही लोगों के बीच से गाली भी मिलता है, आप ही लोगों के बीच से ढेर सारा प्यार भी मिलता है। इसलिए एक रिपोर्टर और पाठक के बीच एक अलग तरीके का रिश्ता होता है और उन रिश्तों में को किसी शब्द के सहारे बांधा नहीं जा सकता। आज विजयादशमी के मौके पर शिक्षा विभाग की पूर्व सीनियर पदाधिकारी का पहली बार कह सकते कि उनसे मैंने कभी मिला भी नहीं था, मैं जानता भी नहीं था, क्योंकि शिक्षा विभाग मेरा कभी बीट नहीं रहा है। बीट का मतलब ये होता है, जैसे आप यहाँ चैनल पे हम काम करते थे, ईटीवी में, टीवी 18 में जो आज है, फिर कशिश में काम करते थे, तो मेरा पुलिस मुख्यालय बीट हुआ करता था। स्पेशली पॉलिटिकल पार्टी में मेरा बीजेपी बीट हुआ करता था और सरकार नीतीश कुमार, वो मेरा बीट हुआ करता था। बिजली विभाग, ऊर्जा विभाग होता था। विभाग में शिक्षा विभाग कभी नहीं। हाँ, हायर एजुकेशन कभी कभी वाइस चांसलर, वो भी राजभवन मेरा बीट था, तो राजभवन की वजह से कुलपति की नियुक्ति वगैरह को लेकर सवाल हम खड़े करते रहते थे। तो बाकी कभी इस तरीके से शिक्षा विभाग में हम इन्वॉल्व नहीं रहे कभी, जिस वजह से शिक्षा विभाग के बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं थी। हाँ, ये अलग बात है कि जब से के पाठक ने सुधार अभियान की शुरुआत की, शिक्षा विभाग से जुड़ते गए और अब तो शिक्षा विभाग कहीं दिल के कोने में बसने लगा है, जिसको लेकर भी आपत्ति है। खैर, सवाल वो नहीं है। आज पहली बार बात हुई थी, इसलिए उनके उस संवाद को हम ऑन एयर नहीं करेंगे, और हालांकि उनको कोई आपत्ति नहीं था, लेकिन फिर भी ऑन एयर कभी मौका मिलेगा तो ऑन एयर करेंगे। उन्होंने जो कहा, मतलब बहुत ही कह सकते हैं कि मुझे आश्चर्य लगा। कहा कि संतोष जी, आप जो कर रहे हैं, आप जिस पर हमला बोल रहे हैं, वो एक ऐसी ताकत है जिस ताकत के साथ पूरा सिस्टम खड़ा हुआ है, और आप सोच नहीं सकते कि आप जब खबर चला रहे हैं, जब से ये खबर चलानी शुरू हुआ है, कितने लोग परेशान हैं आपसे। फर्जी शिक्षक तो परेशान है ही, उनको असहजता महसूस हो ही रहा है। सरकार भी फर्जी शिक्षक को निकालने के लिए कहीं न कहीं अब पूरी मजबूती के साथ काम शुरू कर दिया है। और आपकी जानकारी के लिए कि दशहरा के बाद जो है एक बड़ा अभियान फर्जी शिक्षकों को हटाने के लिए, लगभग समझिए कि छठ दीपावली तक इसी अभियान पर काम होगा। मतलब एकदम खाली कर देना है एक एक फर्जी शिक्षकों को, चाहे बीपीएससी में हो, चाहे नियोजित हो, चाहे कितने भी वर्षों से काम क्यों नहीं वो कर रहे हैं, मतलब सीधे तौर पे हटाना है। अब उस हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट हम लोग लड़ते रहेंगे। इस तरीके का विभाग का मन बना है, और उस पर आप हमला बोलते थे। शिक्षा विभाग का कोई पत्रकारिता करता था, कोई झांकने भी जाता था, हम लोगों को जो मर्जी होता था करते थे। कोई पत्रकार वगैरह से कभी हम लोगों का उस तरीके से था नहीं। हाँ, जिला वगैरह में अखबार वाले लोगों से रिश्ता रहा हम लोगों का, लेकिन वो भी एक अलग तरीके का रिश्ता रहा। ऐसी स्थिति में आप स्कूल के भ्रष्टाचार का, थाली गिलास के भ्रष्टाचार से लेके, बैग के भ्रष्टाचार से लेके, समरसेबुल के भ्रष्टाचार से लेके, फैब्रिक का जो घर बना था उस भ्रष्टाचार पर जिस तरीके से रिपोर्टिंग की है, शायद आपको महसूस नहीं होगा कि आपको उस रिपोर्टिंग को लेकर जो इस खेल में जो लोग शामिल थे वो कितना परेशान होते थे। इसका अंदाज़ा शायद आपको नहीं है।
तो एक बड़ा वर्ग जो इस तरीके के खेल में शामिल है, सब लोग परेशान हैं। और डीएम की अध्यक्षता में जो जांच कमेटी गठित हुई है ना, वो कितने लोगों को प्रभावित कर रहा है शायद आपको नहीं पता होगा संतोष जी। कितने हेडमास्टर साहब को सूद पर पैसा लेके मामले को पैचअप करने के लिए खर्च करना पड़ रहा है, इसका अंदाजा शायद आपको नहीं है। क्योंकि जो लोग कमाए सो खर्च कर दिए, अब पैसा तो है नहीं, और अब मैनेज करने के लिए ऊपर से लेकर नीचे तक अभियान चल रहा है। ऐसे लोगों पर आपने हमला बोल दिया है, तो कैसे आपको शांति से रहने देगा। और सबसे बड़ी बात कि जब से आप डिप्टेशन वाली बात चलाए हैं ना, कि प्रतिनियुक्ति का जो सवाल खड़ा किए हैं, वो समझिए कि आप ऐसे जगह पर हमला बोले हैं जिस पर के पाठक का भी ध्यान नहीं था। के पाठक भी उस तरीके की चीज़ें वहाँ तक नहीं पहुँच पाए जिस पर आप, और आपकी जानकारी में दे दें कि बिहार के अधिकांश जिले के डीएम से लेके बीडीओ और के दफ्तर तक शिक्षक प्रतिनियुक्त थे, मैनेज करके रहते थे। सारे के सारे लोग 90% लोगों को अपने अपने जगह पर वापस भेज दिया गया है। और जो नियमावली में अंतिम समय में जोड़ा गया कि प्रतिनियुक्ति वाला सवाल बहुत गंभीर सवाल है, इस सवाल को जोड़ दीजिए कि बिना मुख्यालय की अनुमति का प्रतिनियुक्त नहीं कर सकते। बहुत सारी चीजें हुई हैं, और ये स्वाभाविक है गुस्सा होना। अब जिस तरीके के फर्जी लोग हैं सिस्टम में, उनको आपसे नुकसान हो रहा है, आपको उससे गुस्सा आ रहा है। और उसमें बहुत ऐसे ऐसे लोग हैं जो कह सकते हैं कि बहुत प्रभावशाली लोग भी हैं इसमें, जिनको लगता था कि मेरा कोई भी बाल बाका नहीं होगा। और उसके बाद बीपीएससी का जो आपने फर्जी वाला जो चलाया ना, कि किस तरीके से फोटो लेके जो है ये लोग जो है सो अटेंडेंस बना रहा है। सिद्धार्थ जी का तो समझिए कि, और मुख्यमंत्री का भी बीपीएससी को लेकर जो एक धारणा उनके मन में था ना, वो धारणा टूट गया। एक तो आवेदन लिखने वाला आप लोग वायरल कर रहे हैं, उसका असर तो पड़ ही रहा है। बाकी लोग भाग जा रहा है, इतना कड़ाई के बावजूद भी उसको लेकर सब लोग निराश हैं। इसलिए स्वाभाविक तौर पर शिक्षक कम्युनिटी आपसे गुस्सा है, तो कोई उसमें अचरज की बात नहीं है। ऐसे जो स्वार्थी तत्व हैं, जो पढ़ने पढ़ाने से जिनका वास्ता नहीं है, जिनको सिर्फ कैसे न पढ़ाएं या कैसे स्कूल को लेकर कुछ न कुछ ऐसी चीज़ें चलती रहे जिससे हमें थोड़ा राहत मिलता रहे, ऐसे लोग तो आपसे नाराज होंगे ही। और इस नाराज़गी का जो सब शायद आपको नहीं मालूम होगा कि हम लोगों के अफसर रैंक में भी आपको लेकर बहुत अच्छी भावना नहीं है। सब लोग, मतलब आपका वीडियो आता है ना, अगर हम कभी खोल दिए तो सब लोग कहते हैं बंद कीजिए बंद कीजिए बंद कीजिए। भाई ये आदमी टेंशन दे देता है, तो आप टेंशन देते हैं। और ये टेंशन जो है ना, वो हेडमास्टर से लेके, वो भगौरा महिला शिक्षक से लेके, भगौरा प्रिंसिपल से लेके, भगौरा मास्टरबा मास्टरनी से लेके फर्जी शिक्षक तक को नींद हराम किए हुए। शायद इसका आवाज़ आपको नहीं है कि आपका जब खबर कोई बगल में चला देता है ना, तो त्राहिमाम मतलब लगता है जैसे कान में जो है ना, उसको लगा के एकदम बेचैनी बढ़ जाएगा। सब लोग एकदम बंद करो बंद करो बंद करो बंद करो। भाई आदमी बिना मतलब का तनाव देता रहता है, कहाँ से आ गया है। इसलिए आप घबराइए मत, एकदम डटे रहिए। बहुत अच्छा कर रहे हैं, हमारी पूरी शुभकामना है। और कभी हम लोग मिलते हैं, हमको जी सर जरूर मिलेंगे, निश्चित तौर पर मिलेंगे। और बस आप लोगों का इतना ही प्यार और सम्मान मिलता रहा तो फिर तो हम तो देखिए, एक्चुअली है क्या सर, ऐसा नहीं कि हम लोग तो रहे सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ, पुलिस, डीएम, एसपी, तो इन संवर्ग के लोगों से मेरा पुराना परिचय है, पुराना सहमात का खेत चलता रहता है। शिक्षा विभाग में न शिक्षकों से कभी वास्ता रहा और न शिक्षा विभाग के अधिकारियों से कभी कोई वास्ता रहा, इसलिए एकदम नील बट्टा नील है। यहाँ कोई मेरा संपर्क सूत्र नहीं है। और संपर्क सूत्र बाद में तब बना जब नए नए लोग जुड़ने लगे, नए नए तरीके का इन्फॉर्मेशन आने लगा, तब मुझे महसूस हुआ कि अच्छा है। और बहुत कुछ हकीकत भी समझे जिसको लेकर हम बराबर सवाल खड़ा करते रहते हैं। लेकिन इतना आप भरोसा रखिए,
जिसके कान में मेरी आवाज़ से दर्द महसूस होता है ना, उसको दर्द हम हमेशा बढ़ाते रहेंगे। छोड़ना तो नहीं है सर, छोड़ना तो नहीं है, क्योंकि हम एक बात तो सर, हम जीवन में मूल मंत्र मेरे जीवन का पत्रकारिता जो है ना मेरा पैशन है सर, और पत्रकारिता मेरा जो है ना गर्लफ्रेंड से भी जो है सो प्यारा है, और उसके लिए किसी भी हद तक जा सकते हो, उसकी कोई सीमा नहीं है। इसलिए सर आप फ़ोन किए, आप इस तरीके से हमसे बात किए, आपने कहा कि दर्द स्वाभाविक है, विजयादशमी की आपने बधाई दी, आपका बधाई सहृदय से स्वीकार है। उम्मीद करते हैं आप दीर्घायु रहें। आप के बारे में वैसे मेरा ओपिनियन अमूमन कुछ और था, जो शिक्षा विभाग के अधिकारियों को लेकर था, लेकिन चलिए बातचीत हुई तो अच्छी हुई बातचीत है, और हम आपसे यही सहयोग चाहेंगे कि इस तरीके के जिनके कान में दर्द हो रहा है ना, या जिनके कान में हमारी आवाज़ पहुंचने पर उनको दौरा पड़ने लगता है, उसको और अटैक कैसे हो, इसके लिए जो आप मदद कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन और बाकी चीज़ें जो कुछ भी हो सकता है जिससे उसकी बेचैनी और बढ़े, वो समय समय पर हमें जानकारी देते रहिए। बाकी तो हम शुगर, देखिए एक चीज़ तय मानिए सर, सिस्टम में भ्रष्टाचारी को आप कुछ कर पाइए चाहे नहीं कर पाइए, लेकिन आपकी आवाज़ में अगर ताकत है ना, तो सामने वाले को डायबिटीज, हार्ट का बीमारी, कोलेस्ट्रोल हमारे खबर से ज़रूर बढ़ जाता है। चलिए, विजयदशमी को की सारी शुभकामनाएं, और ऐसे मास्टरवा मास्टरनी को भी शुभकामनाएं। सब सुधर जाइए, व्यवस्थाएं बदलनी चाहिए। एक बात समझ लीजिए, मास्टर मास्टरनी जिसको हम कहते हैं, जो अभी सुन रहे हैं, अगर आप ये सोचते कि मेरा बाल बच्चा पढ़ लिया, मेरा बाल बच्चा सब बहुत ऊंचे पद पर चला गया है, उससे आप सुकून से घर में नहीं रह सकते। एक बात समझ लीजिए, जब तक आस पड़ोस का बच्चा नहीं पढ़ लेगा, उसी समाज में आपको रहना है, चाहे वो समाज गांव का समाज हो, चाहे लुटियन जोन का समाज हो। जिस समाज में आप कल्पना करते हैं कि हम एक एकदम बिल्ला में रहेंगे, जहाँ एक अलग तरीके का सोसाइटी रहेगा, वहाँ भी इस तरीके के लोग पहुँच रहे हैं। कहीं से शांति नहीं मिलेगी आपको, क्योंकि वहाँ आपसे भी बड़े बड़े लोग हैं, वहाँ आपकी कोई हैसियत नहीं है। जिस जगह पर चाहते हैं कि हमको जाकर शांति मिलेगा, वहाँ आपको शांति नहीं मिलेगा, क्योंकि आपसे भी बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े पैसे वाले अनंत लोग हैं। लेकिन जहाँ आप शांति खोजते हैं ना, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आस पड़ोस के लोगों को भी शिक्षित कीजिए। आस पड़ोस के लोगों को के बीच भी शिक्षा का प्रसार होना चाहिए, नहीं तो फिर आप अपनी ज़िंदगी जी के जो सुकून महसूस करते हैं ना, कि अरे चलिए दुनिया जाए जहाँ में, हमको क्या लेना है, उस सुकून से नहीं रह पाइएगा जनाब।